सो हेलो गाइस, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल। तो आज हम लोग एक इम्पॉर्टेंट बात करने जा रहे हैं जिसमें हम लोग का 200 सब्सक्राइबर कंप्लीट होने जा रहा है। तो इसी खुशी में मैं एक रिडीम कोड देने जा रहा हूँ जो कि सिर्फ एक बंदे को मिलेगा, जो कि 150 का होगा, जिससे आप वीकली ले सकते हैं। तो आप सभी को आगे में पता चलेगा स्टेप कैसे कंप्लीट करना है। तो पहला स्टेप है, आप सभी को सब्सक्राइब कर देना है चैनल को, और लाइक कर देना है और कमेंट कर देना है। और 1000 लाइक कंप्लीट होने चाहिए, 1000 कमेंट कंप्लीट होने चाहिए और 1000 सब्सक्राइब कंप्लीट होने चाहिए। जब तक 1000 सब्सक्राइबर कंप्लीट नहीं होंगे तब तक आप लोगों को कोड ये नहीं मिलेगा। तो आप लोगों को कमेंट में ये एक कोड दूंगा मैं, जो गेम प्ले के बीच बीच में मिलते रहेगा। वो आपको लिखना है, कमेंट में लिखना है। तो वो आप लोग को कोड ध्यान से देखिएगा। और ये कमेंट कभी भी कहीं भी हो सकता है, कॉर्नर में भी हो सकता है, बीच में भी हो सकता है। तो वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और ध्यान से देखिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आप लोगों को कोड मिल गया तो कमेंट बॉक्स में जाकर लिख दीजिए जल्दी से। अगर नहीं मिला तो फिर से वीडियो को देखिए। और एक और बात, जितना ज़्यादा आप लोग को वीडियो देखेंगे उतना ज़्यादा आप लोग को विनिंग का चांसेस बढ़ेगा। तो जितना ज़्यादा आप देख सकते हो उतना ज़्यादा देखिएगा। अगर जो बंदा विन किया होगा ये रिडीम कोड, अगर वो सब्सक्राइब नहीं किया होगा और चैनल को लाइक नहीं किया होगा और कमेंट नहीं किया होगा, कुछ भी नहीं किया होगा, तो उन लोग को कुछ नहीं मिलेगा, रिडीम कोड भी नहीं मिलेगा। फिर से मैं एक वीडियो डालूंगा। ठीक है, धन्यवाद।